तो सबसे यूनिक गैजेट जिन्हें देखने के बाद आपका दिमाग पूरी तरह से घूमने वाला है। तो नंबर 1 पर आती है ये स्कॉर्पियो गेमिंग चेयर, यानी आप इसे बिच्छू वाली कुर्सी भी कर सकते हैं क्योंकि इसका डिजाइन पूरी तरह बिच्छू की तरह मिल जाता है। इस कुर्सी के ऊपर एक टेबल दिया गया जिसके अंदर आप अपना कीबोर्ड और माउस रख सकते हैं। इसी के साथ इस कुर्सी को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और इस कुर्सी की पूंछ पर दिए गए हैं 3 बड़े एलसीडी जिसके अंदर आप गेम खेलकर अपने गेमिंग का मजा ले सकते हैं। तो नंबर 2 पर आती है ये मिनी टीवी। इसके अंदर आपको अपने मोबाइल को रखना होता है और इसके नीचे दिए गए हैं 2 स्पीकर जिससे कि काफी लाउड आवाज आती है और आप अपने मोबाइल की छोटी स्क्रीन को बड़े साइज में करके देख सकते हैं।